actor and student of the year 2 star Karan Thakur speaks about his photo shoot at the cover of Man's World magazine. With that, the handsome hunk talks about many other things. Take a look at his interview. Okay, so Karan, long day. सबसे पहले तो आपको happy new year कहना चाहेंगे नए साल. Thank you very much. आपको भी बहुत-बहुत शुभकामनाएं नए साल की. And yeah, it's been a long day. We started shooting a little early today, but finally we packed up. And what we've actually shot for is the Feb issue of the Man's World fashion magazine, and it's a really cool feature that I've shot today. So very excited for it to come out and for people to see what it is. Okay, जानना चाहेंगे सात अलग-अलग looks में आपने photo shoot किया है, तो जानना चाहेंगे कैसा अलग-अलग look था, कौन सा आपका favorite था personally? Give me one second, मेरे को भाई frame दिखाएगा. We did 7 looks today aur favorite kaun sa tha sari the I loved all of the things that we shot today and that's the best part about shooting fashion ki jab aap fashion shoots karte hain there's so much you can do like today you know I've really just drastically changed my hairstyle also because it's been a while I've worn the same hair so that's like I said fashion shoots karne ka sabse zyada maza yahi hai ki aap bahut sari cheeze kar sakte hain experiment kar sakte hain you can play a lot with it so we shot a whole bunch of looks today actually you know there were some suits there were some t-shirts jackets some nice really cool blazers floral stuff happening so yeah I think difficult hoga ek look pick karna I really enjoyed shooting all of them okay jaise ki aapne kaha hairstyle aapne abhi nayi nayi change ki hai to iske alawa aur kuch alag kiya aapne kya preparation ki thi is photoshoot ke you know aap actually kisi photoshoot ke liye preparation kar nahi sakte you have to really just go with the flow of it you know there's a lot of input that comes from the fashion editors of these magazines they come with a lot of inputs and you take those inputs you put your own mind your team puts your mind puts their mind into the shoot and then you come up with this you know so even this hair that I've done today which is extremely drastic I've never had maine itne chote baal zindagi mein kabhi nahi rakhe hain so this was the idea of my hairstylist he said let's just go all out I was like theek hai bro you know let's just kill it today man okay karan ye to hui magazine ki baat aur uske alawa agar hum baat kare student of the year 2 right. ki to shoots I guess chalu hai aur okay so kya kehna chahenge uske bare mein no this question let's okay uske besides this kal museum bhi launch hua hai pm sir ke saath mein aapki meeting kaisi rahi kaisa tha experience ye mera dusra time tha actually that I got to meet shri narendra modi pehli bar jab tha wo israel mein tha to jo israel aur hindustan ki meet hui thi tel aviv mein तो वो मैं कैबिनेट के साथ गया था सो आई हैड होस्टेड दैट मीट फॉर द प्राइम मिनिस्टर देयर दैट्स मिस्टर नेतन्याहू एंड आर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी एंड यस्टरडे वाज वेरी कूल यार आई थिंक सिर्फ 200 डेलीगेट्स थे फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया दैट वर अ पार्ट ऑफ व्हाट हैपेंड यस्टरडे एंड इट वाज अ वेरी प्राउड मोमेंट फॉर मी आई वाज वेरी ऑनर्ड टू बी वन ऑफ दोस 200 पीपल और बड़ा अच्छा लगता है जब आप अपनी फ्रटर्निटी के साथ एक ऐसी चीज़ में इन्वॉल्व होते हैं जैसे कि जो नेशनल म्यूजियम है इंडियन सिनेमा को लेकर सारे एराज जितने भी हैं आर इनकॉर्पोरेटेड दे वेरी ब्यूटीफुली एंड देव डन अ वेरी गुड जॉब टू एक्सप्लेन एवरीबडी यू कम्स टू द म्यूजियम के फिल्में बनती किस तरीके से हैं तो चाहे बच्चे हों बड़े हों सबको अच्छा लगता है क्योंकि एंटरटेनमेंट इतनी जैसे मोदी जी कहते हैं कि एक साइलेंट पावर है हमारे कंट्री की तो जितने भी लोग आएंगे उनको समझ आएगा कि किस तरीके से एक फिल्म बनते कितनी मेहनत लगती है फिल्म या टेलीविजन जो भी आप कहें एक शूट करने के लिए सो ऑल ऑफ दैट इज इनकॉर्पोरेटेड इन दैट म्यूजियम व्हिच इज डन वेरी ब्यूटीफुली दे स्पेंट अ होल लॉट ऑफ मनी ऑन इट एंड आई एम रियली होपिंग इन फैक्ट आई वुड लाइक टू टेल जितने भी हमारे हिंदुस्तानी लोग हैं जब भी आप मुंबई आएँ ज़रूर जाइए उस म्यूजियम में बिकॉज ये बना आपके लिए अगर आप नहीं आएंगे तो उस म्यूजियम की शोभा नहीं बढ़ेगी तो ज़रूर आइएगा विजिट इट एंड इन्जॉय हाउ फिल्म्स आर मेड ओके बिसाइड्स दिस करण हमारी जो टेलीविजन ऑडियंस है वो भी आपको मिस कर रही है बहुत ज्यादा तो कुछ कब एंट्री होने वाली है टेलीविजन में वापस डेफिनेटली फिलहाल मैं कुछ टेलीविजन पर कर तो नहीं रहा हूँ पर इस साल बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं धीरे धीरे आई थिंक यू विल हियर अबाउट व्हाट आई एम डूइंग दिस ईयर सो यू जस्ट गॉट टू स्टे ट्यून्ड पेशेंटली बैठे रहिए यू नो डेफिनेटली देयर इज अ लॉट कमिंग फ्रॉम माय एंड ओके 2019 की शुरुआत हो चुकी है तो क्या कुछ देखने मिलने वाला है आपकी तरफ से जब जब कोई चीज के बारे में बात करने का सही वक्त होगा देन आई विल डेफिनेटली टॉक अबाउट इट ओके 2018 कैसा रहा आपके लिए बहुत ही कमाल का रहा मुझे बड़ा अच्छा लगा आई थिंक 2018 वाज अ वेरी ब्लेस्ड ईयर आई हैड you know I just moved into a new apartment so I'm very happy not just me my family and I we moved into a new apartment after 20 years so it's been great 2018 ek bahut hi khoobsurat
साल रहा है, बहुत ही अलग अलग किस्म के चेंजेस हुए हैं, बट इट्स बीन वेरी इंटरेस्टिंग टू काइंड ऑफ बी अ पार्ट ऑफ इट. एंड या 2018 हैज रियली सेट द मूड फॉर 2019, सो दैट्स व्हाई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. ओके, आल्सो आपको सोशल मीडिया पे काफी एक्टिव देखा जाता है, जैसे इंस्टाग्राम वगैरह पे, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? इज देयर ओनली वे कि आप फैंस वगैरह से इंटरेक्ट? डेफिनेटली, यू नो, पहले यू नो, लाइक यू नो, सोशल मीडिया इज जो चीज है ना, वो एक बहुत ही बहुत इंटरेस्टिंग है. अगर आप खुद, यू नो, इफ यू आर नॉट योर ओन पर्सन, मतलब अगर आप खुद अपनी खुद पर्सनैलिटी नहीं है, इफ़ यू ट्राइंग टू फेक इट, आई फील इट डजेंट रियली वर्क. सो आई ट्राई टू कीप इट एज रियल एज आई कैन. अब मुझे बड़ा मजा आने लग गया है, बट देन अगेन, यू नो, मैं अपने आप को ज़्यादा कंज्यूम नहीं होने देता सोशल मीडिया से, बिकॉज आई एम मोर ऑफ अ इन पर्सन इंटरैक्टिव पर्सन. बट नन द लेस आई लव इंटरैक्टिंग विद द फैंस. मुझे बड़ा मजा आता है पोल्स करने में, लाइव चैट्स करने में, फैंस को समझने के लिए कि उनको भी क्या चीज़ें अच्छी लगती हैं. तो कभी कभी आपका मन करता है कि आप कुछ ऐसे पोस्ट करें जो आपको पता है कि फैंस को अच्छे लगते हैं. जैसे आई नो कि माई फैंस लव द फैक्ट दैट आई एम इन टू फिटनेस, सो आई ऑल्सो लुक फॉरवर्ड टू अ मंडे, बिकॉज मंडे इज लाइक, आई थिंक इट्स द इंडस्ट्री डे फॉर पुटिंग अप पिक्चर्स ऑफ योर फिटनेस, टॉकिंग अबाउट फिटनेस. सो आई एम वेरी बिग ऑन दैट एंड आई इंटेंशनली डू इट. मैं जानबूझ के करता हूँ क्योंकि मुझको पता है कि फैंस जितने भी लोग हैं वो फिटनेस को फॉलो करते हैं, वो उनको अच्छा लगता है जब मैं ऐसा करता हूँ. ओके, बात अब फिटनेस की हो ही गई है तो एक कोई फिटनेस टिप आप देना चाहेंगे अपने फैंस वगैरह को? मैं यही कहना चाहूंगा कि यार आप सबसे पहले तो आपका फिटनेस यहां से शुरू होता है अगर आपका दिमाग ठीक है, अगर आप मानसिक संतुलन इज ओके, अगर आप खुश हैं, खुश मिजाज के हैं, तो वो एक जो खुशी होती है वो आपके शरीर में जाती है, यू नो, दैट्स व्हेन यू फील गुड, यू फील अलाइव, यू फील एक्टिव, एंड दैट्स व्हाट हेल्प्स यू काइंड ऑफ गो आउट देयर एंड डू थिंग्स फॉर दैट डे, यू नो. सो आई फील दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट कि अगर आप खुश हैं, अगर आप मेंटली सेटिस्फाइड हैं विद व्हाट यू आर डूइंग इन लाइफ विद द पीपल दैट यू आर सराउंडेड विद, जो आपके दोस्त हैं, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है टू अंडरस्टैंड कि फिटनेस वहाँ से शुरू होता है. सो या, हेल्दी माइंड इज द फर्स्ट स्टेप इनटू फिटनेस. ओके, लास्टली क्या कहना चाहेंगे ऑडियंस से? बस दर्शकों को बहुत सारा प्यार देना चाहूँगा, कहना चाहूँगा कि 2019 आधा जो पहला महीना वो आधा खत्म हो चुका है. सो हैव अ ग्रेट किक स्टार्ट एंड एंजॉय द रेस्ट ऑफ द ईयर. थैंक यू वेरी मच. इट्स अजीज रिपोर्ट फ्रॉम नेक्स्ट 9 वर्ल्ड.